अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब प्यारे बच्चों। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। तो जनाब, आज मैं आप लोगों के लिए एक और वीडियो लेके आई हूँ। आज की वीडियो में हम सीखेंगे हरूफ तहज्जी की आवाज़ें, यानी कि जैसे हम इंग्लिश में पढ़ते हैं ना साउंड्स, हम लोग हर लेटर का साउंड पढ़ते हैं, जैसे ए का ए, बी का ब। इसी तरह हरूफ तहज्जी के भी आवाज़ें होती हैं, उनके भी साउंड्स होते हैं। आज की वीडियो में हम हरूफ तहज्जी की साउंड सीखेंगे, उनकी आवाज़ें सीखेंगे। तो आप तैयार हैं? चलें मिलके शुरू करते हैं। सबसे पहले पढ़ लें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मुझे बताएं, आपके सामने कौन सा हर्फ है? ये कौन सा हर्फ है? कौन मुझे बताएगा? जी हाँ, ये है अलिफ। और अलिफ की क्या आवाज़ होती है? अलिफ की आवाज़ होती है अ। अलिफ की आवाज़ को हम ज़्यादा लंबा नहीं करते, जैसे कि अ अ अंडा, अ अ अंडा, अ अ अंडा। अलिफ से अंडा, अ अ अंडा। अलिफ के बाद आता है अलिफ मद्दा। अलिफ के बाद कौन सा हर्फ आता है? अलिफ मद्दा। अलिफ मद्दा की आवाज़ हम थोड़ी सी लंबी करते हैं, जैसे आ। अलिफ मद आ। अलिफ मद्दा की आवाज़ अलिफ से लंबी होती है, जैसे कि अलिफ मद्दा से आलू, अलिफ मद्दा से आलू, अलिफ मद्दा से आलू, आ आ आलू, अलिफ मद्दा से आलू। अलिफ मद्दा के बाद कौन सा हर्फ आता है? अलिफ मद्दा के बाद आता है बे। अलिफ मद्दा के बाद आता है बे। और बे की क्या आवाज़ होती है? बे की आवाज़ होती है ब। ब ब बिल्ली, ब ब बिल्ली, ब ब बिल्ली। मेरे साथ मिलके पढ़ें, ब ब बिल्ली, ब ब बिल्ली। बे के बाद आता है पे। बे के बाद कौन सा हर्फ आता है? बे के बाद आता है पे। पे के नीचे 3 नुक्ते होते हैं। और पे की कैसी आवाज़ होती है? पे की आवाज़ होती है प। प प प पान, प प पान, प प पान। पे की आवाज़ होती है प प पान, प प पान। पे के बाद कौन सा हर्फ आता है? जी हाँ, पे के बाद आता है ते। पे के बाद आता है ते। ते के ऊपर होते हैं 2 नुक्ते। और ते की आवाज़ होती है त। त त त तितली, त त तितली, त त तितली। ते की क्या आवाज़ होती है? ते की आवाज़ होती है त। ते के बाद आता है टे। टे के ऊपर होती है छोटी सी टोपी, छोटी सी तोय भी कहते हैं जिसको। और टे की आवाज़ क्या होती है? टे की आवाज़ होती है ट ट ट ट टमाटर, ट ट टमाटर, ट ट टमाटर। टे से टमाटर। टे की क्या आवाज़ होती है? ट। और टे के बाद कौन सा हर्फ आता है? टे के बाद आता है से। से के ऊपर होते हैं 3 नुक्ते। और से की क्या आवाज़ होती है? से की आवाज़ होती है स। से समर, स समर, स समर, स समर। से समर। से की आवाज़ होती है स। से के बाद आता है जीम। जीम के पेट में कितने नुक्ते होते हैं? जीम के पेट में होता है 1 नुक्ता। जीम के पेट में कितने नुक्ते होते हैं? जीम के पेट में होता है 1 नुक्ता। और जीम की आवाज़ होती है ज जहाज़, ज जहाज़, ज जहाज़, ज जहाज़। जीम की क्या आवाज़ होती है? ज। जीम के बाद आता है चे। चे के पेट में होते हैं 3 नुक्ते। चे के पेट में कितने नुक्ते होते हैं? 3 नुक्ते। और चे की आवाज़ कौन सी होती है? चे की आवाज़ होती है च। चे की आवाज़ होती है च। च च चम्मच, च च चम्मच, च च चम्मच।
चे से चम्मच, चे की आवाज़ होती है च। चे के बाद आता है हे। हे के ऊपर कोई नुक्ता नहीं होता, ना अंदर होता है ना बाहर होता है, हे हमेशा खाली होता है। और हे की कैसी आवाज़ होती है? हे की आवाज़ होती है ह। ह ह हलवा, ह ह हलवा। किस किस को हलवा अच्छा लगता है? ह ह हलवा। हे की आवाज़ होती है ह। ह ह हलवा। हे के बाद आता है खे। खे के ऊपर होता है एक नुक्ता। कितने नुक्ते होते हैं खे के ऊपर? खे के ऊपर होते हैं एक नुक्ता। और खे की आवाज़ होती है ख। ख ख खरबूजा, ख ख खरबूजा, ख ख खरबूजा। खे की आवाज़ होती है ख। खे की आवाज़ होती है ख। खे के बाद आता है दाल। खे के बाद कौन सा हर्फ आता है? खे के बाद आता है दाल। और दाल के ऊपर नीचे आगे पीछे कोई नुक्ता नहीं होता, दाल बिल्कुल खाली होता है। और दाल की आवाज़ होती है द दरख्त, द दरख्त, द दरख्त। दाल की आवाज़ क्या होती है? द दरख्त, द दरख्त। दाल के बाद आता है दाल। दाल के बाद आता है दाल। और दाल से बनती है डाली। दाल की आवाज़ होती है ड ड ड डाली, ड ड डाली। दाल के बाद आता है ज़ाल। ज़ाल के ऊपर होता है एक नुक्ता। और ज़ाल की आवाज़ कैसी होती है? ज़ाल की आवाज़ होती है ज़। ज़ाल की आवाज़ कैसी होती है? ज़ ज़ ज़ख़ीरा, ज़ ज़ख़ीरा, ज़ ज़ख़ीरा। ज़ाल की आवाज़ होती है ज़ की, ज़ ज़ख़ीरा। ज़ाल के बाद आता है रे। रे के भी ऊपर नीचे आगे पीछे कोई नुक्ता नहीं होता, रे भी बिल्कुल खाली होता है। और रे की कैसी आवाज़ आती है? रे की क्या आवाज़ होती है? रे की आवाज़ होती है र र र र रेलगाड़ी, र र रेलगाड़ी, र र रेलगाड़ी, र र रेलगाड़ी। कौन कौन बैठा है रेलगाड़ी में? मैं तो बहुत बार बैठी हूँ, मुझे तो बहुत मज़ा आता है रेलगाड़ी में। अच्छा, तो रे के बाद आता है अड़े। और अड़े के ऊपर होती है छोटी सी टोपी या छोटी सी तोई। रे की आवाज़ होती है ड़ की। रे से कोई लफ्ज़ नहीं बनता, रे हमेशा हर लफ्ज़ के दरमियान में आता है। जैसे पहाड़, पहाड़। देखिए पहाड़ के अंदर रे की आवाज़ आ रही है ना? बोले ज़रा पहाड़, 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 पहाड़। रे से पहाड़। रे के बाद आता है जे। जे के ऊपर कितने नुक्ते होते हैं? जे के ऊपर होता है एक नुक्ता। जे के ऊपर कितने नुक्ते होते हैं? जे के ऊपर कितने होता है एक नुक्ता। और जे की आवाज़ कैसी होती है? जे की आवाज़ होती है ज़राफ़ा, ज़राफ़ा। जे से ज़राफ़ा। जे की आवाज़ होती है ज़ की। जे के बाद आता है ये। और ये के ऊपर कितने नुक्ते होते हैं? ये के ऊपर होते हैं 3 नुक्ते। ये की आवाज़ होती है य की। क्या आवाज़ होती है ये की? य की। य यालाबारी, य यालाबारी, य यालाबारी। इंग्लिश में इसको थंडरस्टॉर्म कहते हैं। य यालाबारी, य यालाबारी। ये के बाद आता है सीन। ये के बाद कौन सा हर्फ आता है? सीन। सीन के ऊपर भी कोई नुक्ता नहीं होता। और सीन की आवाज़ होती है स की। सीन की आवाज़ होती है स की। सांप, सांप, सांप। सीन से सांप। सीन की आवाज़ होती है स की। कैसी आवाज़ होती है सीन की? स की। सीन के बाद आता है शीन। शीन के ऊपर होते हैं 3 नुक्ते। कितने नुक्ते होते हैं शीन के ऊपर? शीन के ऊपर होते हैं 3 नुक्ते। और शीन की आवाज़ होती है
श की कैसी आवाज़ होती है शीन की? श की। शलजम, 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 शीन से शलजम, शीन की आवाज़ होती है श की। शीन के बाद आता है स्वाद। सीन के बाद कौन सा हर्फ आता है? स्वाद। स्वाद के ऊपर कोई नुक्ता नहीं होता, स्वाद खाली होता है। और स्वाद की आवाज़ कैसी होती है? स्वाद की आवाज़ होती है स्व। स्वाद से सोफ़ा, स्वाद से सोफ़ा, स्वाद से सोफ़ा। स्वाद की आवाज़ होती है स्व की। कैसी आवाज़ होती है? स्व की। और स्वाद से सोफ़ा। स्वाद के बाद आता है ज़्वाद। स्वाद के बाद क्या आता है? ज़्वाद। ज़्वाद की आवाज़ कैसी होती है? ज़्वाद की आवाज़ होती है ज़ की। ज़्वाद की आवाज़ होती है ज़ की। ज़ से ज़ईफ़, ज़ से ज़ईफ़। ज़ईफ़ किसे कहते हैं? जो बूढ़े होते हैं, जो लोग बुज़ुर्ग होते हैं, उनको क्या कहते हैं? ज़ईफ़। ज़्वाद से ज़ईफ़। ज़्वाद के बाद आता है तोएं। तोएं की आवाज़ होती है त्वा। तोएं की आवाज़ कैसे होती है? त्वा। तोएं के ऊपर भी कोई नुक्ता नहीं होता, ना अंदर होता है ना बाहर होता है। तोएं की आवाज़ होती है त्वा। और तोएं से बनता है तोता। त्वा त्वा तोता, त्वा त्वा तोता। तोएं की आवाज़ होती है त्वा की। तो त्वा त्वा तोता। तोएं की कैसी आवाज़ होती है? त्वा की। तोएं के बाद आता है ज़ोएं। और ज़ोए के ऊपर होता है एक नुक्ता। ज़ोए के ऊपर कितने नुक्ते होते हैं? ज़ोए के ऊपर होता है एक नुक्ता। ज़ोए की आवाज़ होती है ज़्वा की। ज़ोए की कैसी आवाज़ होती है? ज़्वा की। ज़्वा ज़्वा ज़रूफ़, ज़्वा ज़्वा ज़रूफ़, ज़्वा ज़रूफ़। ज़रूफ़ कहते हैं बर्तनों को। किसको कहते हैं ज़रूफ़? बर्तनों को कहते हैं। ज़ोए के बाद आता है आइन। आइन की आवाज़ होती है अ की। आइन। आइन की आवाज़ होती है अ की। आइन अ। आइन अ। आइन की आवाज़ होती है अ की। आइन से ऐनक। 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 किस किस ने देखी है ऐनक? ऐनक। ऐनक। ओके जी। आइन के बाद आता है गैन। गैन के ऊपर होता है कितने नुक्ते होते हैं? गैन के ऊपर कितने नज़र आ रहे हैं आपको? गैन के ऊपर होता है एक नुक्ता। और गैन की आवाज़ होती है ग की। ग गुब्बारा, ग गुब्बारे, ग गुब्बारे, ग गुब्बारे। किस किस को पसंद है गुब्बारे? मुझे तो बहुत पसंद है रंग बिरंगी गुब्बारे। ग गुब्बारे। गैन के बाद आता है फ़े। और फ़े के ऊपर कितने नुक्ते होते हैं? फ़े के ऊपर होता है एक नुक्ता। फ़े के ऊपर कितने नुक्ते होते हैं? फ़े के ऊपर होता है एक नुक्ता। और फ़े की आवाज़ होती है फ़ की। फवारा, फवारा। फवारा किस किस ने देखा है? फवारा, फवारा, फवारा। फ़े की आवाज़ होती है फ़ की। फ़े के बाद आता है क़ाफ़। क़ाफ़ थोड़ा सा हम मोटा करके पढ़ते हैं, ये होती है नुक्तों वाली क़ाफ़। क़ाफ़ के ऊपर होते हैं दो नुक्ते। और क़ाफ़ की आवाज़ होती है क़ा की। क़ा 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 कैंची, क़ा क़ा कैंची, क़ा क़ा कैंची। ये वाला काफ हम थोड़ा मोटा करके पढ़ते हैं। क़ा कैंची। काफ से कैंची। और काफ की आवाज़ होती है क़ा की। काफ के बाद आता है डंडे वाला काफ। इस काफ के ऊपर होता है एक डंडा और इसको हम पढ़ते हैं का। इसको हम मोटा नहीं करते। का। काफ का। काफ की आवाज़ होती है का की। और काफ से बनती है किताब। काफ से क्या बनती है? किताब। काफ से किताब। क का किताब। क का किताब। काफ से किताब। क का किताब। काफ से किताब। काफ के बाद आता है गाफ। काफ के बाद कौन सा हर्फ आता है? गाफ। और गाफ की आवाज़ कैसी होती है? गाफ की आवाज़ होती है ग।
गाफ के ऊपर होते हैं 2 डंडे और गाफ की आवाज़ होती है ग, और गाफ से बनती है गंदुम। ग ग गंदुम, ग ग गंदुम, गाफ से गंदुम। ग ग गंदुम, ग ग गंदुम। गाफ के बाद आता है लाम। गाफ के बाद कौन सा हर्फ आता है? लाम। और लाम की आवाज़ होती है ल। लाम की आवाज़ होती है ल की। लाम की ऐसी आवाज़ होती है ल की। ल ल लीमू, ल ल लीमू, ल ल लीमू। लाम से लीमू, ल ल लीमू। लाम के बाद आता है मीम। लाम के बाद क्या आता है? मीम। मीम की आवाज़ होती है म की। कैसी आवाज़ होती है मीम की? म की। मीम की आवाज़ होती है म की। म म मटर, म म मटर, म म मटर। मीम से मटर, म म मटर। मीम से मटर, म म मटर। मीम के बाद आता है नून, और नून के पेट में कितने नुक्ते होते हैं? नून के पेट में होता है 1 नुक्ता, और नून की आवाज़ होती है न की। नून की आवाज़ कैसी होती है? न की। न न नाक, न न नाक, न न नाक। नून से नाक, न न नाक। नून के बाद आता है वाव। वाव की आवाज़ होती है व की। वाव की कैसी आवाज़ होती है? व की। वाव की आवाज़ होती है व की। वाव व, वाव व। वाव से वक्त, व व वक्त। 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 वाव के बाद आता है हे। इस वाले हे को कहते हैं गोल वाली हे या गोल हे। हे की आवाज़ होती है ह की। जैसे हमने दूसरे हे की आवाज़ पढ़ी थी ह, इसी तरह इस हे की आवाज़ होती है ह, और हे से बनता है हाथी। ह ह हाथी, ह ह हाथी, ह ह हाथी। हे के बाद आती है हमज़ा। हे के बाद आती है हमज़ा। हमज़ा लफ्ज़ के दरमियान में आता है। हमज़ा से कोई लफ्ज़ नहीं बनता। हमज़ा हमेशा हर लफ्ज़ के ऊपर आता है, इसीलिए हमज़ा की कोई साउंड भी नहीं होती। उसके बाद आती है छोटी ए। छोटी ए की और बड़ी ए की सेम साउंड होती है, एक जैसी आवाज़ होती है। ये या से क्या बनता है? यक्का, या यक्का, या यक्का, या यक्का। यक्का कहते हैं टांगे को। टांगा देखा है आपने? घोड़ा गाड़ी भी होती है। यक्का। बड़ी ए की भी आवाज़ छोटी ए की तरह की होती है। यक्का, या यक्का। तो बच्चों, ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने सीखी हरूफ तहज्जी की आवाज़ें। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो की बहुत अच्छे तरीके से समझ आई होगी। अब आपको आवाज़ें याद हो गई हैं। आपने इस वीडियो को बार बार देखना है ताकि आपको